नमस्कार, योगाविद आशुतोष में स्वागत है। आज हम एलर्जी की समस्या पर बात करेंगे। सांस की समस्या। और एलर्जी कई प्रकार की होती है, लेकिन अगर आपको सांस की समस्या है, सांस में एलर्जी है, ब्रीदिंग शॉर्टनेस है, किसी भी प्रकार की समस्या, सर्दी आते ही आपको खांसी, जुकाम, नजला जैसी शिकायत, साइनस का प्रॉब्लम, या गर्मी के सीजन में भी थोड़ी सी भी हवा चलने पर या थोड़ी गर्मी होने पर आपको सांस की समस्या, तो आज इन सभी बातों पर, समस्याओं पर हम चर्चा करेंगे। और आसन और प्राणायाम इसमें क्या हो, इस चीज का विशेष ध्यान रखेंगे। तो कई बार नॉर्मली देखने को मिलता है कि ठंडा पानी पी लिया तो सांस लेने में समस्या, तो गर्म पानी पीते हैं। गर्मी के सीजन में भी गर्म पानी का सेवन, इसका मतलब आपको कहीं ना कहीं फेफड़ों में समस्या है, अस्थमा है, या एलर्जी, जिसको मैंने अभी इससे पहले आपको बताया। तो इम्यूनिटी को कैसे आप बूस्ट करें, कैसे अपने रोग प्रतिरोधक क्षमता को आप योगासन और प्राणायाम के माध्यम से बढ़ाएं। क्योंकि जो हमारा हार्ट, लंग्स, ये वाला जो एरिया होता है, तो बीच में एक ग्लैंड है जिसका नाम है थाइमस ग्लैंड, थाइमस ग्रंथि। और थाइमस ग्रंथि का काम होता है टी सेल को जनरेट करना और हमारे इम्यून को पूरी बॉडी में सर्कुलेट करना। तो आपका फोकस आपके थाइमस ग्लैंड को एक्टिव करने पे होना चाहिए। यदि आप इन सारी समस्याओं से ग्रसित हैं, इसका मतलब कहीं ना कहीं आपके थाइमस ग्लैंड पे डिसऑर्डर है, समस्या है। तो देखें, इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करें, और नोटिफिकेशन में बेल आइकन को आप प्रेस करें ताकि आने वाला हर वीडियो आपको आसानी से उपलब्ध हो सके। तो देखें आसन। तो यहां पर बैक बेंडिंग के आसन काफी कारगर सिद्ध होंगे। बैक बेंड यानी पीछे झुकने वाले आसन, जो आपके हार्ट और लंग्स वाले एरिया को ओपन करेंगे। और हार्ट, लंग्स जहां पर आपको ओपन होगा तो ब्लड की सप्लाई वहां पर बेहतर होगी। तो देखें, पहला आसन हम भुजंगासन से शुरू करेंगे। आप पेट के बल लेटें, दोनों हाथ आपकी छाती के बगल पर, और सांस लेते हुए धीरे धीरे चेस्ट और गर्दन वाले एरिया को उठाएं। इनहेल, आप हमेशा एक चीज का ध्यान रखें, आपके दोनों एल्बो इस तरीके से बैंड हो ताकि आपके बैक पर प्रेशर ना आए। ये भुजंगासन, तो ये आपके हार्ट, लंग्स को मजबूत करेगा, थाइमस ग्लैंड को एक्टिव करेगा। सांसें नॉर्मल, धीरे धीरे वापस। यहीं से आप करें विमानासन। तो विमानासन के लिए दोनों हाथ इस तरीके से पीछे रखें या ऐसे रखें, तो आपका हार्ट, लंग्स वाला एरिया और पीछे पैर आपके दोनों ऊपर उठेंगे। देखें आसन, या ऐसे रखें, सांस लेते हुए धीरे धीरे ऊपर, सांसें नॉर्मल बनाए रखें, धीरे धीरे वापस। तीसरा आसन महत्वपूर्ण, धनुरासन। तो धनुरासन में आपका हार्ट, लंग्स को ज्यादा स्पेस मिलेगा, ब्लड की सप्लाई बढ़ेगी, थाइमस ग्लैंड एक्टिव होगा।
देखें, दोनों पैरों को इस तरीके से पकड़ें, इनहेल, सांस लें, सांस लेते हुए दोनों पैर और छाती वाला एरिया ऊपर उठाएं, सांसें नॉर्मल लेते छोड़ते रहें। धीरे धीरे वापस। तो ये बैक बेंडिंग का सीरीज था, पीछे झुकने वाले आसन, और सभी का मुख्य फोकस आपके थाइमस को एक्टिव करना और हार्ट लंग्स को मजबूत करना। क्योंकि आपके हार्ट लंग्स अगर मजबूत हो गए तो सांस की कोई भी समस्या आपको नहीं होगी, आपका इम्यून बेहतर होगा। 3 आसन। चौथा, जो मैं महत्वपूर्ण आसन मानता हूं, आपके थाइमस और थायराइड ग्रंथि को एकदम सक्रिय करेगा, सेतुबंध आसन। इसको सेतुबंध सर्वांगासन भी कहते हैं कहीं कहीं। तो सेतुबंध के लिए आप दोनों हाथों को इस तरीके से रखें, सांस लेते हुए अपने पेल्विक को ऊपर उठाएं, अपने जेनिटल वाले एरिया को ऊपर उठाएंगे। देखें, सांस लें, दोनों हाथों को इंटरलॉक करें और अपने शोल्डर को खोलें। दोनों हाथों का सपोर्ट दें। अब इस आसन में देखो क्या हो रहा है, ब्लड की सप्लाई आपके थाइमस ग्लैंड और थायराइड की तरफ ज्यादा होगी, आपका हार्ट लंग्स ऑल इंटरनल ऑर्गन्स आपका मजबूत होगा। देखें, सांसें नॉर्मल ब्रीदिंग करते रहें, सांस लेते हुए पेट को फुलाएं, सांस छोड़ते हुए पेट अंदर, सांस लें, सांस छोड़ते हुए पेट अंदर। तो आप करते रहें, नीचे से कुछ ब्लॉक या कुछ तकिया वगैरह रखें, धीरे धीरे वापस। इसका काउंटर पोस्चर अपन आसन जरूर करें। धीरे धीरे से वापस आए। तो ये बैक बेंड के आसन और एक सेतुबंध आसन, इनका आप नियमित तौर पर अभ्यास करें। अगर आप सांस की समस्या से ग्रसित हैं, एलर्जी की समस्या से ग्रसित हैं, थोड़ी सी हवा चलने पर सर्दी जुकाम हो जाता है, तो अवश्य इस अभ्यास को आप जरूर करें। इसी के साथ आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, निरोग रहें। धन्यवाद, नमस्कार।